हाय दोस्तों, मैं डॉक्टर साबिर अंसारी। मैं आज आप लोगों को छोटे बच्चे जो 6 महीने के होते हैं और दांत उठने का समय होता है, उस टाइम जो है सर्दी खांसी हो जाती है। ठीक है, इससे पहले मैं आप लोगों को फीवर के बारे में बताया था, कॉन्स्टिपेशन के बारे में बताया था। ठीक है, और आज जो है आज कफ के बारे में आपको जानकारी दूंगा, जो बच्चों में जो है सर्दी खांसी उस टाइम देखने को मिलती है। तो देखिए, ये सर्दी खांसी जो है ये वायरल इन्फेक्शन है। ठीक है, तो जिसके वजह से सर्दी और उसके बाद जो है खांसी होने लगती है बच्चों में। तो इसका जो है होम्योपैथी में किस तरह से ट्रीटमेंट की जाती है, मैं आपको मेरे तजुर्बे से, मैं अपने क्लिनिक में जो मेडिसिन अप्लाई करता हूँ वही आप लोगों को भी बताना चाह रहा हूँ, ताकि आप लोग भी इस वीडियो के थ्रू से जानकारी ले सकें और अपने क्लिनिक में अच्छे रिजल्ट ला सकें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए चलता हूँ। देखिए, ये कफ वाला अगर आपको पेशेंट बच्चा आता है और डेंटेशन पीरियड का समय होता है, तो उस टाइम जो है आप कफ में, ठीक है, ब्रानिया 30 और रिमैक्स 30, ये दो मेडिसिन जो है आप मिक्स अप करके सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं, या तो इसी मेडिसिन को सिंगल भी आप यूज कर सकते हैं, ऑल्टरनेट करके सुबह दोपहर शाम 3 बार करके 6 बार। ठीक है दोस्तों। अच्छा, इसके बाद जो है बहुत सारा सा होता है, जैसे माँ बाप का जो है हिस्ट्री जो है ट्यूबरकुलोसिस का रहता है। उस टाइम बच्चे जो है बहुत खांसी जो है बहुत ज़्यादा तेज होती है, और सही ढंग से ट्रीटमेंट अगर ना किया जाए तो बहुत ही इसका बुरा असर होता है। तो उस टाइम जो है आप ये ट्यूबरकुलर हिस्ट्री वाले आदमी जो है, हाँ, और उसका जो बच्चा है वो उस टाइम देखिएगा थोड़ा सा यहाँ पर, क्योंकि ये खानदान के हिसाब से है। ठीक है, खानदानी बीमारी है ट्यूबरकुलोसिस। तो यहाँ पर जो है कार्सिनोसिन या ट्यूबरकुलिनम, ठीक है, दोनों आपको अप्लाई करना होगा, एक डोज। ठीक है, कार्सिनोसिन 1 mg 1 डोज, ट्यूबरकुलिनम 200 1 डोज। ठीक है दोस्तों। इसके बाद और भी मेडिसिन है, जिस तरह से आपको फास्फोरस है, हाँ, आर्साइड है, के लिए कार्ब है, ड्रोसेरा है, ओरममेट है, ये सब का भी थोड़ा सा लक्षण हिसाब मिला लीजिएगा, देखिएगा, छोड़िएगा नहीं। तो ये भी आपको बहुत ही आपको रिजल्ट आपको अच्छी मिलेगी। देखिए, और भी कुछ लक्षण मिलते हैं, जैसे कुत्ता खांसी जिसको कहते हैं, बार्किंग कफ। ठीक है, तो इस तरह से अगर आपको मिलता है बार्किंग कफ या इज़मास्मोटिक जो बार बार खांसी आता है, तो यहाँ पर जो है ड्रोसेरा और स्पोंजिया और हिपरसल्फ, ये 3 मेडिसिन जो है बहुत ही बढ़िया काम करती है। आप पारी से एक डोज आप दे सकते हैं। ठीक है, ड्रोसेरा 1 mg की 1 डोज, ठीक है, स्पोंजिया 1 mg की 1 डोज, और हिपरसल्फ 30 सुबह दोपहर शाम। ठीक है, ये भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगी। और भी आपको लक्षण मिलेंगे बच्चों में, चॉकिंग कफ, खांसते खांसते जो है दम बंद हो जाना है, इस तरह से आपको मिलेगी। मैं अगले वीडियो में भी बताया हूँ, बड़ों में भी मिलती है, बच्चों में भी मिलती है। तो यहाँ पर जो है आप दम जैसे घुटन हो रही है, तो यहाँ पर डिप्थिरिनम बोल के एक मेडिसिन आती है, उसको आप अप्लाई करेंगे 200 या 1 mg 1 डोज। और इसके साथ जो इसके बाद 1 घंटा के बाद जो है ब्रोमियम 200 या 1 mg की एक ही डोज आपको अप्लाई करना है। उसके बाद जो है फाइटम आपको देके पेशेंट को छोड़ देना है। ठीक है दोस्तों। और भी आपको मिलेगा, जैसे खांसने से जो है ना छाती में दर्द हो जाती है। बच्चे को पूछा जाए, ठीक है, तो 6 महीना का बच्चा तो नहीं बता पाता है, लेकिन उसका लक्षण आपको मिलेंगे। खांसने से बच्चा रोएगा। ठीक है, यानी मूवमेंट एग्रावेशन है, खांसने से उसका जो है रोना आ जाता है।
तो यहाँ पर ब्रानिया और ड्रोसेरा दोनों का एक एक डोज आप दीजिए, इंशाल्लाह बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगी। और बहुत सारा ऐसा भी होता है लक्षण देखने को मिलेंगे कि खांसी जो है आपको रात को बढ़ जाती है। रात को बढ़ने वाला खांसी जो है आर्सेनिक एल्बम है, 12 बजे के बाद जो बढ़ता है। और केलिकार्ब है, ये भी नाइट कफ है। इसके साथ आप ट्यूबरकुलिनम, स्पोंजिया, बेसिलिनम, ड्रोसेरा, ये सब भी दे सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा देख लीजिएगा, लक्षण के हिसाब से आप इसको अप्लाई कीजिए। ठीक है दोस्तों। और अगला सिम्टम है लेटने से, जैसे बच्चा को लेटाएं और उसका खांसी शुरू हो जाता है, मतलब सोने जा रहा है, लेटा कि उसका जो है लाइंग पोस्चर जो है खांसी होना शुरू हो जाता है। तो ऐसी हालत में आप जो है पल्सटीला, हाइसोएमस, ठीक है, और एस्टिटा पी बोल के एक मेडिसिन आती है, ये सब का आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे पल्सटीला का जो है ये आपका खांसी जो खांसते खांसते के बाद जो निकलेगा वो पीला टाइप का होगा, ठीक है, या सादा टाइप का भी हो सकता है। और एस्टिटा पी जो है इसका जो लक्षण आएगा या तो वो चिपचिपा टाइप का होगा, चिप टाइप का। केलिकार्ब में भी है इसका सिम्टम। ठीक है दोस्तों। और हाइसोएमस जो है ये जो है आपको खांसने के साथ, ठीक है, अपने जेनिटल ऑर्गन को हमेशा हाथ लगाता है, इस तरह का आपको लक्षण मिले, और साथ में जो है खांसी है, ठीक है, और लाइंग पोस्चर में जो है सोने से इसका एग्रेवेशन है, तो हाइसोएमस जो है बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट आपको मिलेगी। और लक्षण आपको मिलेंगे जैसे ब्रीदिंग डिफिकल्टी, सांस लेने में बच्चे को तकलीफ होता है, तो इस टाइम जो है आप ग्रेंडेलिया 30 सुबह दोपहर शाम, या ओपियम 30 सुबह दोपहर शाम, ठीक है, दे सकते हैं। या तो आप इसको ग्रेंडेलिया 1 mg की एक डोज, और ओपियम जो है सुबह दोपहर शाम 3 बार 30 में आप दे सकते हैं, बहुत ही आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगी। और आपको लक्षण मिलेंगे जैसे खांसने के बाद ब्लड आ जाता है, ब्लड खांसी के बाद, यहाँ पर फास्फोरस है, असाफाटिडा है, एकालाफा इंडिका है, ड्रोसेरा है, ये सब मेडिसिन आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्टडी करने के बाद ही आप देंगे। ठीक है दोस्तों। तो बच्चों में जो इन सब मेडिसिन को थोड़ा सा लक्षण के अनुसार अगर आप याद रखते हैं, या आप एक डायरी बना कर भी आप रख सकते हैं, ठीक है, जिस तरह से आपको लक्षण मिलती है उस तरह से हिसाब करके आप देंगे, तो इंशाअल्लाह बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट आपको मिलेगी। ठीक है दोस्तों। हमारे वीडियो में को देखने के लिए बहुत ही शुक्रिया। वीडियो खत्म होते यहीं पर, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे अगले कोई टॉपिक पर। ठीक है दोस्तों, रखता हूँ। थैंक यू।